गाइस हेलो राउडी, अभी का टाइम पे इस बंदे का चैनल यूट्यूब से डिलीट हो चुका है। अरे रुको गाइस, वीडियो को स्किप करने से पहले ध्यान से सुनना मेरा बात। गाइस बंगाली बाबू, इस बंदे को तो आप लोग जरूर जानते होंगे क्योंकि इसका चैनल पे लगभग 7 लाख सब्सक्राइबर था और 3 कॉपीराइट स्ट्राइक आने की वजह से इसका चैनल परमानेंटली डिलीट हो चुका है। इस बंदे को स्ट्राइक इसीलिए आया क्योंकि इस बंदे ने हेलो राउडी का वॉइस यूज करके अपना वीडियो में डालता था। सबसे पहले तो आप लोग ये सुनो। सैमी भाई, मेरा चैनल डिलीट हो चुका है। मेरा उस चैनल से कितना सपना था। मतलब गाइस, भाई का चैनल डिलीट होने के बाद भाई का हाल आप लोग खुद ही देख सकते हो। और इस चीज से मैं बस आप लोग को यही बताना चाहूंगा, दूसरे का वॉइस उठा के दूसरे का वीडियो क्लिप डाल के आप लोग बड़े तो बन जाओगे और इसमें ना ही कभी आपको इज्जत मिलेगा, ना ही कभी आप चैन से सो पाओगे, क्योंकि सामने वाला बंदा कभी भी आपको स्ट्राइक दे के आपका सालों का मेहनत बर्बाद कर सकता है। खुशी की बात तो ये है, बंगाली बाबू के चैनल से अभी स्ट्राइक हट चुका है और भाई का चैनल वापस से यूट्यूब में देखने